अच्छा जी, नागरी में आ गई जी एक और लाजवाब पट, ज़बरदस्त। 3 से 4 महीने इसकी एज है, ज़बरदस्त खाती पीती है पेट भर के, और ब्लड लाइन चीज़ है, पतली स्किन की बच्ची है ये, और बिल्कुल छोटे सींग है जी। दूसरी साइड चेक करो भाई, दूसरी साइड चेक करो बेटा, घुमा इसको, दूसरी साइड ले आ, शाबाश शाबाश, चलो जी। अच्छा जी, ये साइड चेक करें, वाइट आइज़ में बिल्कुल साफ स्किन, क्लियर इसके कान है, चौड़े पत्ते हैं, और वाइट आइज़ में लाजवाब चीज़ है जी, पतली स्किन है बिल्कुल जी। 3 से 4 महीने हार्डली इसकी एज है। सींग इधर दोबारा आपको चेक करा देता हूँ, छोटे सींग हैं जी, माशाल्लाह। ठीक हो गया जी, इधर ही रख बैठा था, इधर ही पकड़ेगा। अच्छा, ये नागरी में आ गई वाइट आइज़ में, 2 दांत की पट, कानों की लेंथ चेक करें, वाइट आइज़ में बड़े स्ट्रक्चर में बची है ये, सींग है, चिपटे सींग है, और इसकी बॉडी स्ट्रक्चर चेक करें, हेल्दी पट है जी माशाल्लाह। पलाई वलाई इसकी अच्छी हुई है। दूसरी साइड चेक करा, घुमाओ इसको, और ये आ गई इसका दूसरा साइड, ज़बरदस्त कोड में पट है जी, प्योर नागरी साहिवाल की नस्ल, ज़बरदस्त चीज़ है जी। नागरे बीडर से लें या काले डब्बे से लें, या काले बीडर के साथ बच्चे के साथ लें और सेट बनाएं, दोनों कलर आपको इंशाल्लाह इसमें मिलेंगे। ज़बरदस्त चीज़ है ये। इसके ऊपर से पलाई भी चेक कर लेंगे, इसकी टेल चेक करें, और ये इसके चिपटे सींग है, नकोड़ वाली बच्ची है जी, ज़बरदस्त शौक वाली चीज़ है माशाल्लाह। चलें जी, नागरी डब्बी में नकोड़ वाली पट आई है, ज़बरदस्त टॉप क्वालिटी ब्लड लाइन की, कान की लेंथ चेक करें वाइट आइज़ में, और ये इसका कलर प्रिंट चेक करें माशाल्लाह, लॉन्ग टेल की ज़बरदस्त बच्ची है जी। दूसरी साइड चेक करा, घुमा, शाबाश, ठीक हो गई जी। नकोड़ चेक करें माशाल्लाह, दुआ इधर मुँह कर इसका, ये चीज़ ज़बरदस्त चीज़ है, अभी नई हाथों में, न्यू अराइवल है, लेकिन लाजवाब चीज़ है जी। ठीक हो गया जी। हार्डली ये 4 to 5 मंथ से इसकी एज है, लेकिन हाइट लेंथ वाली बच्ची है जी। कलर प्रिंट देखें माशाल्लाह। अच्छा जी, काली डब्बी में आ गई ये एक और पट, थोड़ा हाथ नीचे करो थोड़ा सा। काले डब्बे में जी एक वाइट आइज़ में बच्ची आ गई है, 2 से 2.5 महीने इसकी एज है, और कलर प्रिंट वाली बच्ची है, प्योर डब्बे का प्रिंट है जी माशाल्लाह। ब्लड लाइन की चीज़ है। आपको सींग चेक कराता हूँ, इसके चिपटे सींग है, छोटे से बादामी सींग है, और ज़बरदस्त बच्ची है जी। दूसरी साइड से चेक करा, घुमाओ, ये चेक करें, कानों में टांका आया हुआ है, लेकिन ब्लड लाइन टॉप ब्लड लाइन की है। पराई जब इनकी मतलब इनकी पैदाइश हुई है तो कान की सफाई सही नहीं हुई, इसलिए टांका आ गया, लेकिन ब्लड लाइन आप ये कह लेंगे आर्ट इज़ बेस्ट, ज़बरदस्त चीज़ है माशाल्लाह। प्रिंट बड़ा अच्छा है जी, काले डब्बे का प्योर प्रिंट है जी, ज़बरदस्त। ये चेक करें जी, छोटे सींग है जी, बिल्कुल छोटे सींग है, और माशाल्लाह लाजवाब चीज़ बनेगी, पलाई होगी इंशाल्लाह ताला जिस किसी भाई के पास। अच्छा जी, ये जेट ब्लैक फीमेल आगे, फीमेल पट है जी। नकोड़ चेक करें, कानों की लेंथ चेक करें, मुझे काफ़ी लंबे कान है जी, और वाइट आइज़ में बची है जी। ये कल ही आए, अभी भी थोड़ी थोड़ी थकावट इनमें है, और ये चेक करें जेट ब्लैक में पट है। दूसरी साइड चेक करो बेटा, घुमाओ आराम से, ये कान पकड़ो, पीछे से उधर करो, पीछे से, हाँ ऐसे कर, शाबाश। चलो ये उसकी दूसरी साइड है, प्योर जेट ब्लैक में जी। कानों की लेंथ चेक करें, और हाइट लेंथ इसकी लेंथ वाली बच्ची है माशाल्लाह। हार्डली ये 4 to 5 मंथ्स की बच्ची है, और नस्ल वाली बच्ची है। नकोड़ चेक करें वाइट आइज़ में, और सींग बिल्कुल छोटे चिपटे सींग है, छोटा सा डॉट है सर के ऊपर, और हाथ चेक करें इसके, ये पलाई चेक करें माशाल्लाह। ये पट है जी, सीधी टांगों की, और लाजवाब चीज़ है जी। किसी ने ऐसे नागरी के साथ पेल लेना हो, या काले डब्बे के साथ पेल लेना हो, इसके लिए लाजवाब चीज़ है जी। ठीक हो गया। अच्छा जी, काली डब्बी में ही पट आई है लाजवाब, न्यू लॉट में आई। इसका नकोड़ चेक करें, सींग भी चेक कराऊंगा, वाइट आइज़ में पट है जी। ये 4 से 5 माह की पट, इसकी लेंथ चेक करें माशाल्लाह, ब्लड लाइन की बची है,
जिस किसी ने इस पट को एक पेयर में लिया या सिंगल लिया, उसने समझ लें कि आप साहिवाल का एक बेहतरीन ब्लड लाइन का पेयर ले लिया। और ये पट जो है बहुत माशाल्लाह नस्ली पट है। इसको ऊपर से आपको इसकी डबल हड्डी भी दिखाते हैं। और ये चेक करें, सींग, चिपटे सींग हैं जी, और बिल्कुल बैलेंस वाली चीज़ है। टांगे चेक करें, मजबूत टांगे ये माशाल्लाह जी। और दूसरी साइड से दिखाएँ जी, दूसरी साइड दिखाएँ, घुमाओ ये, हाँ ऐसे है, घुमाओ, शाबाश। चलो जी ऊपर, ठीक हो गई जी। अब ये वाइट आइज चेक कर लें, सीधा करो, थोड़ा सही हो गया, इधर को करो, आई चेक करो, सही हो गया। ये चेक करेंगे, अभी भी इनको आए हुए कल ही आई हैं, तो अभी तक थकावट थोड़ी बहुत इनमें है। तो हमारे व्यूअर्स और फ्रेंड्स वेट नहीं कर सकते, इसलिए बस वीडियो बनानी पड़ रही है। और ये फ्रेश हो जाएंगी और एक्टिव इंशाल्लाह हो जाएंगे। चलो जी, ले आओ दूसरी ले आओ। अच्छा, ये नागरी में आ गई जी फीमेल, 2 दांत की पट है जी, वाइट आइज़ में। कानों की लेंथ चेक कर लें माशाल्लाह, और बड़े साइज़ की बकरी है ये, पट है बल्कि, बकरी तो भी इंशाल्लाह बनेगी। जिस किसी भाई ने ली और इसको क्रॉस करवाया, तो 2 दांत की पट है। और इसकी हाथ हटाओ, झालर चेक करो, ये कान उठाओ इधर वाला, वो छोड़ दो, ऊपर उठाओ, ऊपर ना फोड़, गुंजाइश इसमें है जी। इसको आपको सामने से दिखा देते हैं, ये सीना इसका चेक करें माशाल्लाह, और हेल्दी पट है ये, बिल्कुल फ्रेश अराइवल है। और ये चेक करें माशाल्लाह। अच्छा जी, ये ब्रीडर है जी, ब्रीडर बच्चा है माशाल्लाह, 6 से 7 महीने का है, वाइट आइज़ में। और उसकी हेल्थ चेक करें, पेट भर के खाता है और साफ़ सुथरी चीज़ है, आंडू बच्चा है। और ये ब्रीडर क्वालिटी का है। इसके सींग चेक कराएं, आपको सींग माशाल्लाह ब्रीडरों वाले हैं। यही सेट चेक कराओ, इसी सेट को इधर करो। इसमें शेरा प्रिंट का ये डॉट आ रहा है, कल को आपको शेरा प्रिंट का बच्चा भी मिल सकता है ब्रीड में, लेकिन प्योरली ये नागरा ब्लैक डब्बा कहलाएगा, सॉरी ब्लैक काला बीतल काला डब्बा कहलाएगा। ठीक है जी, काला डब्बा। ये वाइट पैच है शेरे पे माशाल्लाह, पेट भर के खाता है। काला डब्बा पंजाब की प्योर ब्रीड, साहिवाल नस्ल। छोड़ो ज़रा, छोड़ो छोड़ो, मैंने बस छोड़ दो, जाने दो, खोलो। चलें जी, नागरे में आ गए जी, वाइट आइज़ में। हाथ थोड़ा नीचे करो, ये कान चेक करें इसके माशाल्लाह, छोटे सींग हैं, हेल्दी और बेहतरीन कलर प्रिंट बच्चा है ये। ब्रीडर क्वालिटी का ये तकरीबन 4 से 5 महीने का है ये। उस तरफ दिखाओ, दूसरी साइड दिखा दो भाई, मोड़ो, शाबाश। ये इसकी जी दूसरी साइड है, कान चेक करें, लंबे कानों वाला है, छोटे सींग है, चिपटे सींग है, और वाइट आइज़ में। कोड चेक करें, और अच्छी जी सामने अच्छे कलर प्रिंट में ये बच्चा है जी। ठीक हो गया जी, छोड़ दो, अंदर डाल। अच्छा जी, ये 3 से 4 महीने का बच्चा है, ये वाइट आइज़ में, ब्रीडर क्वालिटी बच्चा है। कानों की लेंथ चेक करें, नकोड़ चेक करें, और ये 3 साढ़े 3 महीने का बच्चा है ये। दूसरी साइड चेक करो बेटा, दूसरी साइड चेक, आराम, सही हो गया। दूसरी साइड आ गई जी, एक डॉट वाइट का इधर आ रहा है। ये ब्लड लाइन का बच्चा इंशाल्लाह हाइट लेंथ करेगा। और मेन चीज़ सींग चेक करें, नकोड़ चेक करें, वाइट आइज़ में। और ये इसके सींग हैं जी, ज़बरदस्त चिपटे सींग हैं, और बिल्कुल साफ़ सुथरा बच्चा है जी माशाल्लाह। ये ब्लैक बीटल का आपको सेट भी मिल जाएगा, अकेला मेल लेना तो ये अकेला मेल भी मिल जाएगा। ठीक हो गया जी, छोड़ो, हाथ उठाओ ज़रा जी, कान उठाओ थोड़ा सा इधर वाला, एक कान, ठीक हो गया, छोड़ो जी, डाल दो यार अंदर। बाकी बहुत सा माल खड़ा हुआ है जी, सारे माशाल्लाह खीरे बच्चे हैं। और एक पट हमें इनमें 2 दांत की, बाकी सारे खीरे माशाल्लाह पलाई वाले बच्चे हैं। और जिस किसी भाई को चाहिए और रब्ता करें, पंजाब गोट फार्म,
गुलशन नज़दीक कराची। अच्छा ये टैडे में गुलाबी बच्चा आ गया जी, वाइट आइज में प्योर गुलाबी है ये माशाल्लाह। कलर प्रिंट चेक करें, अबला का टच आ रहा है इसका फेस के ऊपर, 2 स्पॉट हैं इसके। और ये बच्चा ये दूसरी साइड चेक कराओ, घुमा घुमा घुमा, शाबाश। अच्छा यहाँ पर रखो, चलो जी ये दूसरी साइड है, यहाँ से प्योर ब्लैक, प्योर गुलाबी में और वाइट है, पॉइंटेड कान है और आप देख सकते हैं। चलो छोड़ो इसको, उधर छोड़ो जी, छोड़ दो, जाने दो जाने दो, ये रोटी खा गई। अच्छा जी ये मेल है जी, 6 से 7 महीने का हार्डली मेल होगा माशाल्लाह, पेट भर के खाता है। और ऐसी हेल्थ चेक करें, और सींग इसके देखें जी, मोटे सींग है अभी सही, नस्ली ब्रीडर है ये माशाल्लाह। ये चेक करें, नकोर चेक कराते हैं आपको बाहर निकाल के, झालर वालर भी है और वाइट आइज है जी। सींग माशाल्लाह चेक करें जी। एक ये डॉट आ रहा है शेर प्रिंट का, तो इससे शेर प्रिंट के भी आपको कल को मिल सकते हैं बच्चे, लेकिन मेनली इसके जो सींग है ना, टॉप ब्रीडर क्वालिटी के सींग है, ज़बरदस्त। ये इसके अंडर है, ठीक हो गया, थैंक यू।